Good morning, class. So I am just making this video to make you understand few topics regarding this chapter because it's been already delayed till we started this chapter, and I'm not going to make any further delay. So that's why I'm making this video and I'm sending this in the group. So do watch this video, and if you have any query, any problem, you can ask me on my personal number. You can ping me on that number. ठीक है, मैं आपकी queries resolve कर दूँगी. And one more thing, that this structure you can just wait for a while. This structure, okay, this structure I'm not going to explain this structure in this video because I just want it to be very clear to you, so it will be possible in the live class. So on Monday I will explain this chapter, then move on to the next topic. But today I will finish this whole chapter, and just expect that आप जो भी इसके क्वेश्चंस हैं, इसके एक्सरसाइजेज हैं, वो आप कर लो. अगर आपको कोई भी इशू आता है देन यू कैन लीव दैट क्वेश्चन एंड आस्क मी इन द लाइव क्लासेस ऑन मंडे. ठीक है, सो लेट्स गेट स्टार्टेड. सो फर्स्ट टॉपिक ऑफ टुडेज क्लास इज डिस्ट्रक्शन कॉज्ड बाय साइक्लोन्स. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डिस्ट्रक्शन कॉज बाय साइक्लोन के बारे में बताया गया है. ऑब्वियस है, मैंने आपको एक्सप्लेन किया था व्हाट इज़ साइक्लोन, तो उससे आपको पता चल गया होगा कि साइक्लोन कितना डिस्ट्रक्टिव होता है. तो उसी की बात यहाँ पे कर रहा है. बट एक चीज़ और यहाँ पे दी हुई है, दैट इज़ द इंडिकेशन ऑफ एन अप्रोचिंग साइक्लोन. दिस लाइन यू कैन सी हियर, दिस लाइन दैट इंडिकेशन ऑफ अप्रोचिंग साइक्लोन. ये साइक्लोन आने से पहले एक इंडिकेशन ज़रूर देता है. दैट इज़ आपका, अगर जैसे लाइक अगर कहीं भी साइक्लोन वाटर, और हमें पता है साइक्लोन आपका वाटर बॉडी पे अराइज होता है, वाटर बॉडी पे जनरेट होता है. तो अगर वाटर बॉडी पे साइक्लोन जनरेट हो चुका है तो वो ऐसा नहीं कि कोस्टल एरिया पे ही जनरेट होता है. वो जहाँ पे भी उसको लो प्रेशर एरिया दिखता है उस पूरे वाटर बॉडी पे, वहाँ पे वो जनरेट होता है. ठीक है, लेकिन वहाँ से सी शोर तक आने में उसके पहले वो क्या करता है, वो इंडिकेशन देता है. लाइक आपका जो सी वेव्स हैं, जो आपके वाटर बॉडी, जो वाटर वेव्स हैं, वो बहुत हाईली आपके क्या करेंगे, कोस्टल की तरफ, कोस्ट की तरफ आने लगते हैं. तो ये कहीं ना कहीं जो कोस्टल में रहने वाले लोग हैं उनको इंडिकेशन मिल जाता है दैट देयर कुड बी अ साइक्लोन कमिंग. ठीक है, सो दे जस्ट मेक देमसेल्व्स प्रिपेयर फॉर दैट, और दे जस्ट गेट अवे फ्रॉम दैट प्लेस. ओके, द लो प्रेशर इन द आई लिफ्ट्स वाटर सरफेस इन द सेंटर. होता क्या है, जो आपका साइक्लोन होता है, मैंने बताया हुआ है कि जो आई ऑफ द साइक्लोन होता है दैट इज़ अ वेरी काम एंड वेरी पीस एरिया. ठीक है, बट इट वर्क्स लाइक अ मैग्नेट फॉर वाटर बॉडी. वो क्या करता है, वाटर बॉडी, जो वाटर आपके जो है उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, अपनी तरफ लेता है वो. ठीक है, लाइक अ मैग्नेट. तो इससे क्या होता है, जो वाटर आपका जो वाटर लेवल है वो राइज़ कर जाता है. और कितना राइज़ कर जाता है, दैट इज़ 3 to 12 मीटर्स तक ये राइज़ करता है. एंड इट अपीयर्स लाइक अ वाटर वॉल. और ये कैसा अपीयर होता है, ये एक वाटर वॉल की तरह, लाइक एक वॉल, आपके घरों में जो वॉल्स होते हैं वैसा अपीयर होता है, बट इट इज़ अ वाटर वॉल. ठीक है, और जो कि किस तरफ मूव करता है, वो आपका सी शोर की तरफ मूव करता है. As a result, the sea water enters the low-lying coastal areas, causing severe loss of life and property. और ये जब कोस्टल एरिया में पहुंचता है तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टी का लॉस होता है, लाइफ का लॉस होता है, और सॉइल की फर्टिलिटी को भी रिड्यूस करता है. कैसे? बिकॉज आपको पता है ओशन वाटर इज़ अ सलाइन वाटर, एंड सलाइन वाटर इज़ नॉट वेरी गुड और नॉट गुड फॉर द सॉइल. सो इट जस्ट मेक दैट make the soil of that area very infertile. Continuous heavy rainfall may further worsen the flood situation. Obviously है, थंडरस्टॉर्म है या साइक्लोन आया है तो अपने साथ कहीं ना कहीं रेनफॉल भी लेकर आता है. तो रेनफॉल अगर आ रहा है तो क्या होता है उससे, वो लाइक आइसिंग ऑन द केक का काम करता है. इट इज़ अ वेरी पॉजिटिव एक्चुअली फ्रेज, बट आई एम मेंशनिंग दैट हियर एज अ नेगेटिव, बिकॉज बारिश हो रही है. ठीक है, लाइक साइक्लोन आ रहा है एंड देन उसके बाद आपकी बारिश भी हो रही है, तो इट kind of worsen situation over that area. High speed winds accompanying a cyclone can damage houses, telephones and other communication system. Obviously है, साइक्लोन आ रहा है, अब हाई स्पीड विंड्स हैं, वो क्या करेंगे, वो पोल्स, पेड़, जो भी आपके मतलब लाइक आपके जो भी टावर्स हैं उनको ब्रेक कर देती है, उनको डिस्ट्रक्ट कर देती है, और बहुत ज़्यादा ट्रिमेंडस लेवल पे आपका कह सकते हो आपकी लॉस होता है. ठीक,
So here in a box, name of the cyclone is given. So you have to read it by your own, because I have already told you that you have to mark it very important, because it is very important. It can be asked in any examinations of your life. So please make sure that you marked it very important. And here is the picture given. You can see that hurricane कहाँ पे हम इसको बोलते हैं, that is the North Atlantic Ocean, that is you can say that the North American region, and the typhoon is the Pacific region. You can say that the Eastern Pacific region, North Eastern Pacific region में like जापान के आसपास के एरिया में इसको क्या बुलाते हैं, टाइफून बुलाते हैं, ठीक है. So this is a picture very clear to you. Now come to the next one, that is a tornadoes. What is the difference between tornado and cyclone? I have already mentioned it, that cyclones always generates on the water body and tornado on the land, ठीक है. But in our country they are not very frequent. Cyclones are very frequent in around our country, but tornadoes are not, because it generates on land. So whenever there is a very large land body, there could be a chance of the approaching tornadoes. A tornado is a dark funnel shaped cloud that reaches from the sky to the ground. ये जनरली क्या होता है, आपका हायर लेवल पे, एटमॉस्फेयर के हायर लेवल पे जनरेट होता है, और जनरेट होते होते मूव करते करते राउंड एक फनल शेप बना लेता है और लैंड पे अराइव करता है, ठीक है. तो कभी भी आप अगर आप लाइव वीडियोस देखना टॉर्नेडो के, या कभी भी आप ऑब्जर्व करना, तो आप देखोगे कि ये एक फनल शेप आपको दिखेगा. अगर बहुत क्लोजली तो पॉसिबल नहीं है ऑब्जर्व करना, बट वेन एवर यू वॉच एनी वीडियो यू कैन ऑब्जर्व दैट दिस इज अ फनल शेप स्ट्रक्चर, एंड इट इज़ अ काइंड ऑफ वीक इन कंपेरिजन टू द साइक्लोन की तरह डिजास्टर्स, साइक्लोन की तरह ये डिजास्टर्स नहीं होता है. इसकी जो मैक्सिमम स्पीड होती है वो होती है 300 किलोमीटर मैक्सिमम, अगर होती है तो, ठीक है. मतलब ये इतना डिजास्टर्स नहीं होता जितना साइक्लोन होता है. साइक्लोन की स्पीड बहुत ज़्यादा हाई होती है इसके कंपैरिजन में. तो यहाँ पे देखो एक लाइन भी मेंशन कर दिया है आपके समझाने के लिए, टॉर्नेडोज मे फॉर्म विद इन साइक्लोन्स. मतलब टॉर्नेडो कैन बी अ पार्ट ऑफ साइक्लोन, इसलिए they are not that much strong that just like the cyclone. Okay, the whole coastline of India is vulnerable to cyclones. Obviously है coastal area है, मतलब ocean के पास के areas हैं, तो वहाँ और हमें पता है water bodies पे cyclone generate होते हैं, तो जो भी उसके आसपास का एरिया है वो obviously है prone area होगा. The west coast of India is less vulnerable to cyclonic storms both in terms of intensity and frequency of the cyclones. बिकॉज जो लो प्रेशर एरिया है वो बे ऑफ बंगाल के साइड में जनरेट होता है, और जहाँ भी लो प्रेशर एरिया होगा वहाँ पे साइक्लोन ऑब्वियसली एट एनी कॉस्ट जनरेट होगा ही होगा, ठीक. तो ये रीज़न है कि ईस्टर्न जो कोस्ट है वो ज़्यादा वल्नरेबल होते हैं या प्रोन होते हैं साइक्लोन्स के इन कंपेरिजन टू द वेस्टर्न रीजन. ओके, सो नाउ इज़ द इफेक्टिव सेफ्टी मेजर्स हम हमेशा किसी भी डिजास्टर्स फिनोमेना के होने से पहले लेते हैं. सो दैट इज़ अ इफेक्टिव मेजर्स लाइक रैपिड कम्युनिकेशन ऑफ वार्निंग्स होती हैं, वार्निंग्स दे दी जाती हैं कोस्टल एरिया में रहने वाले लोगों को, लाइक दे शुड मूव अवे फ्रॉम दैट प्लेस, दे शुड लीव, दे शुड लाइक काइंड ऑफ अराइव टू समवेयर सेफ प्लेस, ठीक है. तो ये चीज़ें की जाती हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव अरेंजमेंट किए जाते हैं लोगों को हटा के कहीं सेफ जगह ले जाने के लिए, कहाँ पे रहना है उनके, सब चीज़ों का वहाँ पे ध्यान रखा जाता है, ठीक है. सो एक्शन ऑन द पार्ट ऑफ द पीपल, मतलब हमारी तरफ से क्या एक्शंस लिए जाने चाहिए ये उसकी बात कर रहा है. अगर कोई भी वार्निंग हमें मिलती है, वेन एवर देयर इज़ अ वार्निंग रिगार्डिंग एनी नेचुरल डिजास्टर्स फिनोमेना, वी शुड टेक इट वेरी सीरियसली. वी शुड ऑलवेज फॉलो द इंस्ट्रक्शंस वेन एवर देयर इज़ अ हाई चांसेस ऑफ अ नेचुरल डिजास्टर्स स्ट्रक्चर्स, ठीक है. सो ये हमें हमारी तरफ से आप एक्शंस लिए जाने चाहिए, ये इसकी बात कर रहा है. बहुत ज़्यादा इसमें नहीं है, तो ये सब चीज़ें इसमें हैं. सो अदर प्रिकॉशंस क्या होते हैं, जो लोग भी साइक्लोन एरिया में रहते हैं उनको क्या प्रिकॉशंस लेना चाहिए, दैट इज़ उनको वहाँ के पानी को पीने से अपने आप को रोकना चाहिए. लाइक डू नॉट ड्रिंक द वाटर फ्रॉम दैट प्लेस बिकॉज दैट कुड बी कंटामिनेटेड. साइक्लोन आने के चांसेस हैं, ठीक है. आपके पूरा का पूरा वाटर लेवल आपका है, जो पानी का लेवल है वो पूरा का पूरा डिस्टर्ब हो गया है. So this could be very harmful for you if you drink water from that place. So make sure that whenever you are thirsty or you want to drink some water, please make sure that have some purified water. Do not touch wet switches and fallen power lines. कभी भी गीले switches को या गिरे हुए तारों को मत उठाइए, because this could be connected to that place where the cyclone already arrived, ठीक है. तो चीज़ें हार्मफुल हो सकती हैं, डेंजरस हो सकती हैं आपके लिए.
ठीक है। अपने फ्रेंड्स और पड़ोसियों के साथ कोऑपरेशन के साथ रहें, गुड कम्युनिकेशन रखें और एक दूसरे की हेल्प करके, एक दूसरे की मदद हेल्प करके एक दूसरे को सेफ रखें, ठीक है। सो दिस कुड बी डन बाय योर साइड। एडवांस टेक्नोलॉजी हैज़ हेल्प्ड। पहले क्या होता था, कुछ टाइम मतलब कुछ साल अगर हम पहले की बात करें तो इतनी टेक्नोलॉजी एडवांस नहीं होती थी, लाइक सैटेलाइट रेडार्स नहीं होते थे, तो लोगों तक कम्युनिकेशन पहुंचाने में या लोगों से कम्युनिकेट करने में बहुत दिक्कत होती थी, टाइम टेकिंग प्रोसेस होता था, जिससे कि बहुत सारी लाइफ्स और प्रॉपर्टीज़ डिस्ट्रक्ट हो जाती थी पहुंचते पहुंचते एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के। लेकिन अभी क्या है, सैटेलाइट और रडार्स, यहाँ पे देखो मेंशन किया हुआ है, सैटेलाइट्स एंड रडार्स। इसकी वजह से क्या होता है, अभी हम जस्ट वार्निंग, रेडियो पे, टीवी पे, मोबाइल पे मैसेजेस आ जाते हैं, वीडियोस आ जाते हैं, वार्निंग आपके अलार्म्स आ जाते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि लोग बहुत सारी जो लाइफ डिस्ट्रक्ट होने वाली थी, खराब लॉस होने वाला था लाइफ और प्रॉपर्टी का, वो नहीं हो पाता है, ठीक है। सो यहाँ पे एक 3 टर्म दिए गए हैं, अ साइक्लोन अलर्ट और साइक्लोन वॉच is issued 48 hours in advance of any expected storm, and cyclone warning is issued 24 hours in advance. तो ये 3 वर्ड हैं, आपको इसको फाइंड आउट करना है, व्हाट इज साइक्लोन वॉच और साइक्लोन अलर्ट एंड व्हाट इज साइक्लोन वार्निंग, एंड व्हाट, जब आप दोनों चीज़ को जान लोगे देन यू विल कम टू नो दैट व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन दीज टू. So you have to find this out, and this is enough for today. This is completely done. This chapter is done. So what you have to do, you have to find out the cyclone warning and cyclone watch, and the other thing, you have to do the some exercises by yourself if you can. If you have any doubt, any problem regarding any question, you can leave that question, you can ask me in my class. Okay, so this is done for today, and just read the chapter thoroughly, very carefully again, and very important points, whatever you have marked as a very important, please make sure that do give some extra effort, some extra attention to that point. Okay, so this is enough for today. Just meet you in my next class on Monday. Till then, take a good care of yourself, everyone. Have a good day.